हेलो गाइस, माय नेम इज़ डॉक्टर अजय कुमार, एक होम्योपैथिक फिजिशियन एंड कंसल्टेंट। एक पेशेंट लगभग उम्र 50 ईयर ओल्ड मेल जिसको एक महीने से ज़्यादा खांसी को हो गए थे और खांसी ठीक नहीं हो रही थी। तो वो मेरे पास इलाज कराने के लिए आया। उसने हमारी क्लिनिक में 2 से 3 बार आया होगा, हम नहीं मिले। फिर उसने वेट नहीं किया और वो चला गया। फिर नेक्स्ट डे मैं क्लिनिक में बैठा था, फिर भी उसने देखा, दवा लेने नहीं आया। फिर अगले दिन आया तो उसने बोला कि डॉक्टर साहब मेरी खांसी ठीक नहीं हो रही है और एक महीने से ज़्यादा हो गए हैं और ये खांसी ठीक ही नहीं हो रही है। तो मैंने उससे पूछा कि आपने कोई दवा ली? तो उन्होंने बताया कि हाँ, पहले दवा ली थी, कोई आराम नहीं मिला, तो फिर मैंने कोई दवा खाई ही नहीं। और हमने कहा कि आपको दिखा लें। तो फिर वो पेशेंट थोड़ा हँस-हँस के बात कर रहा था। तो इस जो पेशेंट के कन्वर्स थे, तो मैंने उस आधार पर कुछ रूब्रिक्स लिए। तो पहला रूब्रिक्स लिया फ्रीओलस और दूसरा रूब्रिक्स हँस-हँस कर बात कर रहा था और कि बस ऐसे नहीं ली, हम सोचे कि ठीक हो जाएगा, फिर लेकिन ठीक ही नहीं हो रहा है। तो मैंने दूसरा रूब्रिक्स लिया लाफिंग स्पीकिंग व्हेन। और फिर मैंने पूछा कब से खांसी आ रही, तो उन्होंने बताया कि एक महीने से ऊपर हो गया। तो तीसरा रूब्रिक लिया मैथमेटिक इनेबिलिटी। तो इस आधार पर मैंने उसको बेलाडोना 30 की 3 डोज दी और साथ में रूटीन दवाइयाँ दी। एक हफ्ते के बाद पेशेंट ने हाँ बोला कि हाँ, काफ़ी आराम है, खांसी में काफ़ी सुधार है। फिर मैंने उसको एसएल दी और अब उसकी खांसी काफ़ी बेटर है और वो अच्छा फील कर रहा है। दोस्तों, यदि यह वीडियो आपको पसंद आए तो इसे फॉलो करें, इस पर कमेंट्स करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। थैंक यू।